आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने वीडियो के लिए फनी साउंड इफेक्ट यूज कहां से करेंगे। दोस्तों अगर आप यूट्यूब या इंस्टाग्राम या फेसबुक पे कॉमेडी या रोस्टिंग टाइप का वीडियो बनाते हैं तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि जब आप अपनी वीडियो में फनी साउंड इफेक्ट यूज नहीं करते हैं तो आपकी वीडियो की जो क्वालिटी है बहुत ही खराब हो जाती है, जिसके कारण आपकी वीडियो को लोग देखना पसंद नहीं करते हैं, बीच से छोड़कर चले जाते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने वीडियो के लिए एक अच्छा फनी साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड करेंगे, वो भी नो कॉपीराइट के साथ। फ्यूचर में आपको कभी भी नो कॉपीराइट का सामना नहीं करना पड़ेगा और आप उतना चाहें जितना अनलिमिटेड वहां से फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं करिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप अपने वीडियो के लिए एक अच्छा फनी साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड करेंगे, वो भी अपने मूड के हिसाब से। तो चलिए टाइम को वेस्ट ज्यादा नहीं करते हैं और चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्ड करके सारा प्रोसेस वहीं बताऊंगा, बस आप प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप पूरा देखिएगा। चलिए चलते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ जाना है और आपको अपने मोबाइल फोन में गूगल एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। गूगल एप्लीकेशन सभी के फोन में होता है, तो आप सिंपली अपने मोबाइल फोन में गूगल एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रहे वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं करिएगा, अगर आप सच में चाहते हैं कि आप अपने वीडियो के लिए एक अच्छा फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर पाए तो दोस्तों उसके लिए आपको सिंपली यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है माई इंस्टेंट। जैसे कि मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ माई इंस्टेंट, तो देखिए मैं पहले से सर्च करके रखा हूँ तो यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। कुछ इस तरह से सर्च कर लूंगा, करने के बाद आपको फर्स्ट वाली वेबसाइट यहाँ पे कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी, माई इंस्टेंट। तो आपको सिंपली इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो थोड़ा देर का प्रोसेस लेगा यहाँ पे, जैसे कि मेरे में आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे थोड़ा देर का प्रोसेस लेगा और यहाँ पे हजारों आपको साउंड इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। फिर तो सिंपली आपको यहाँ से मैं 2-3 साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पे मतलब ऑन करके दिखा देता हूँ। Your phone ringing. Your phone. तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह से देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप चाहें तो अपने मूड के हिसाब से भी यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे सर्च बटन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, आपको सर्च पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे लिखना है हिंदी साउंड इफेक्ट। जैसे कि मैं यहाँ पे हिंदी हिंदी साउंड इफेक्ट, देखिए हिंदी फनी साउंड इफेक्ट लिख देता हूँ। कुछ इस तरह से लिखने के बाद आपको सर्च कर देना है। देखिए यहाँ पे सर्च करना है कुछ इस तरह से सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च करते हैं तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, फिर से आपका जो फनी साउंड इफेक्ट है आपके मूड के हिसाब से यहाँ पे हिंदी में आ जाएगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ फिर इन साउंड इफेक्ट को देख सकते हैं। A few moments तो दोस्तों later. आप सोच रहे होंगे कि अब इसे डाउनलोड कैसे करना है। डाउनलोड करने के लिए बहुत सिंपल तरीका है, प्रोसेस है। उसके लिए आपको सिंपली यहाँ पे आपको पैराग्राफ है जो आपका मतलब जो फनी साउंड इफेक्ट लिखा हुआ, तो आपको यहाँ पे इसी पे क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों आपको नीचे में देखने को मिलेगा यहाँ पे डाउनलोड MP3, तो सिंपली आप इसी पे क्लिक कर देते हैं तो आपका मतलब डाउनलोड हो जाएगा, आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों आई होप उम्मीद करता हूँ कि आप अपने वीडियो के लिए एक अच्छा फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर पाए होंगे बड़ी आसानी से। बाकी जो भी आपको प्रॉब्लम है नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके पूछ सकते हो मुझसे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।